पहला ब्लॉग है मेरे चैनल पे, अगर कुछ गलती हुई तो माफ़ करना। अभी हम लोग फिलहाल सेवक के जंगल में खड़े हैं। यहाँ से हम लोग सेवक के मंदिर जाएंगे, मत्था टेकेंगे और उसके बाद शेल्पू के लिए निकलेंगे। तो बने रहिए हमारे साथ और चलिए चलते हैं। घर जाएगा। अब हम निकल रहे हैं सेवक के लिए, सेवक काली मंदिर के लिए। चला ना अनुराग, ट्राई वाई करके आयो। अनुराग ला बारिश। ओह नो, यहाँ तो बारिश शुरू हो गई है। ओह नो, यहाँ तो बारिश शुरू हो गई। घर से निकलते वक्त बारिश की डर तो लग रही थी मुझे, पर घर के पास वेदर बहुत क्लियर थी, धूप भी बहुत मस्त। ये देखो हमारे राइडर। हमारे अनुराग राइडर पे वेदर, आज का वेदर हमारे कैमरे में शायद ही शूट हो पाएगी, क्योंकि शेल्पू की वेदर वैसे भी बहुत फॉगी वाली रहती है। सिलीगुड़ी से जब निकले थे, हम चले थे, तब बहुत धूप थी, बहुत गर्मी थी मुझसे। मुझे लगा आज की वेदर बहुत हो गया, बहुत अच्छी होगी हमारे शूट के लिए, हमारे ब्लॉग के लिए, पर मुझे ऐसा नहीं लग रहा है कि आगे यार, आज मंदिर भी बहुत दूर लग रही है, बहुत दूर लग रही है। वो रेस्क्यू मंदिर आगे, भोले बाबा के मंदिर मेरे। भोले बाबा की थाली भोली, भोले बाबा प्लीज इस बारिश को ख़त्म कर दो भगवान। आज मेरी पहली ब्लॉग, और पहली ब्लॉग में ही है बारिश। यहाँ बाइक रोक पे
काली माँ की दर्शन हो गई, बहुत अच्छे से हुई आज। भीड़ तो थी फिर भी बहुत अच्छे से दर्शन हुई। ऑन ना जीत लोग कहाँ आगे निकल गए। विजय भी आगे। कावा ब्रिज क्या करके छोड़ दे ब्रिज। कौन सा ब्रिज है? कोऑर्डिनेशन ब्रिज। निकल सीधे सीधा। हाँ कोऑर्डिनेशन ब्रिज। हाँ सीधा कोऑर्डिनेशन ब्रिज। हाँ बागपुल से भी जाना जाता है ब्रिज का। पर हमें इस साइड नहीं, हमें सीधे जाना है। से लेफ्ट शेल्पू के लिए। बस ये लेफ्ट टर्न लेना है हम लोग को शेल्पू जाने के लिए। ध्यान से देख लो आप तो। हम किस गली जा रहे हैं अपना कोई ठिकाना नहीं, वो अपना कोई ठिकाना नहीं। अगर एक्टिवा टान ली ना, हाँ 25 पर टान लिया नाम से, 25 सीसी पर टान ली।
दिखा दे पब्लिक को। क्या बोलती पब्लिक? ओ माय गॉड। सुनो, एक फोटो खींच दे पीछे से, हमारे फोटो खींच सकता हूँ। मतलब जन्नत, जन्नत ढूंढने कहीं जान मुश्किल नहीं है। जन्नत है भाई, जन्नत। अरे ऊपर चलो ना, अगर ऊपर का अगर वेदर क्लियर हो ना और मस्त है। बस एक ही प्रे करो, ऊपर का वेदर क्लियर मिले हम लोग को, साफ। मतलब आपको अगर जन्नत का रास्ता देखना है तो ये देखिए जन्नत का रास्ता। वो तो ऊपर भाई धरती वाले जन्नत का बात कर रहे हैं हम तो धरती वाले जन्नत की बात कर रहे हैं, ऊपर वाले जन्नत का नहीं। वो किसने देखा? मरने के बाद भी देखा होगा, पता नहीं। ये जन्नत जाने का रास्ता है भाई, ये जन्नत नहीं तो और क्या है? क्या बोलती पब्लिक? ये जन्नत नहीं तो और क्या है? Let's go. क्या बोला? Fall back to safe zone. Fall back to safe zone. दो घंटा और भी रिकॉर्ड कर सकते, तो कंटिन्यू करो। क्या बात? क्या हुआ? व्यू पॉइंट नोटिस बंद है। ला नोटिस को दिखा दे।
खाली स्लेटर दे दे हाथ में। फोन करते विजय को, हेलो जाओ जाओ आगे। खाली वीडियो लेके क्या करना है, तुम लोग का तो फोटो आएगा। पानी पानी कमो पानी। पूरा 360 कर देना, ऊपर नीचे तो नहीं कर पाएंगे। अभी स्पेस है, बैटरी है, बनते रहने दो। काम कर रहा अंदर मालूम है। शाम को लग रहा है ना। हाँ पता नहीं चलता क्या ब्लड पूरा खा लेगा, मार देगा। आगे एक वाटरफॉल भी मिलेगा। भाई हम वीडियो कैमरे वाला है, हम फोटोग्राफर नहीं है। ओए आनो ओए मोटा, ओए विजय, वो तो हद ही करता है। अमन से बुला ले, वहीं रुक गलवा छोड़ दे। मेरे वीडियो में हेलो तू और किरण बहुत आएगा मेरे वीडियो में। आएगा ही नहीं, देंगे क्यों? तो कौन देखेगा? हम वो नहीं करेंगे, शेयर नहीं करेंगे, एक जन को टैग नहीं करेंगे। टैग नहीं करेंगे ना, हो जाएगा ना टैग नहीं करने से। ना तब तो आप फालतू में टैग कर रहे हैं। हाँ हाँ, अरे DSLR से लेना, वो DSLR वाला। तुम हट जाओ, फोटो ले दोगे। हट दो मोटा, रुक जाओ उधर जाने दे। जल्दी खींचना बे। कैमरा में है सुमो हुई, फोड़ के करी एक बार। हाँ जल्दी एक बार देखते ना।
हम वहाँ पे हेलो बोल अबे वाह वो यहाँ पे मस्त है ना वहाँ भी मस्त रहे वहाँ के भी मस्त रहे ओह माय गॉड सच में व्यू बहुत अच्छा था हाँ लातपंचर मस्त है रुकेगा ये चलेगा रुकेगा चलेगा चलेगा क्या चल राइडर्स रेडी राइडर्स रेडी लेट्स गो फॉल बैक टू सेफ जोन एनिमी सेट एटेक्स लगा हुआ है फॉलो मी उड़ी उड़ी हाँ पीछे वाला भी स्मार्ट है वहाँ ओजे नहीं तो नहीं पीछे नहीं हाँ अमन में क्या बैठे रहा पीछे हाँ जय जय कुछ बोलत रहे जय कुछ बोलत रहे हाँ वाटरफॉल फोन नहीं लग रहा है इसलिए तो ऐसा जूता पहन कर आया तुम्हें को खा रहा सोमू को फेंक बस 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 हो गया हाँ ऊपर फेंक अभी वहाँ पे पैर धो के आए हम लोग बहुत ऊपर से गिर रहा है भाई
और बैटरी लो बा अमन के पास हमारी बैटरी बा शिट दोनों तरफ ही खाई है बीच में बांध देकर ये रास्ता बनाया गया है इस साइड भी खाई उस साइड भी और लैंडस्लाइड का हो ही रही है देखो इस साइड भी खाई आप देख पा रहे होंगे इस साइड भी खाई उस साइड भी खाई और बीच में ये पतला सा रास्ता है मतलब बहुत ही ज्यादा रिस्की है ये रोड